अस्सलाम वालेकुम वीवर, क्या हाल है? ठीक हो? मैं आपका मेज़बान मोहम्मद खावर MK टेक्निकल टीवी से हाज़िर हूँ। ये मेरे पास एक कंप्रेसर है और एक रेफ्रिजरेशन, ठीक है। ये एक मेरे पास प्रेशर की कंप्रेसर है और हाई प्रेशर गेज लगी हुई है। ये लाइनें लगी हुई हैं, इसका प्रेशर भी ठीक है। इसका मसला ये है कि लीकिंग केस है, ठीक है। ये लीक हो गया था तो जो रेफ्रिजरेंट है वो निकल गया है। इसको यहाँ पर टांका लगा के रिपेयर किया है और आप गैस चार्ज करनी है और गैस चार्ज करके आपको दिखाते हैं